हेलो माय डियर स्टूडेंट, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल जेंडर क्लासेस। आज हम लेके आप सभी के जीके जीएस का पार्ट नंबर 19 वीडियो, जिसमें हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर 851 से 900 तक। अगला जो पार्ट आएगा पार्ट नंबर 20, जिसमें हम समाप्त कर देंगे आपका 1000 जो क्वेश्चन का टारगेट है टोटल समाप्त कर देगा। यानी अगला पार्ट में हम 100 क्वेश्चन कराने वाले हैं। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 851, संख्या की दृष्टि से भारत में कौन सा स्थान है? आंसर है दूसरा। लेकिन अब की बार जनगणना तो हो गया, लेकिन उसका जब आंकड़ा आएगा तो लगता है हमें पहला स्थान हो जाएगा। क्वेश्चन में देखिए 800, भारत के उत्तर में कौन सा देश है? आंसर है चीन, नेपाल और भूटान। क्वेश्चन नंबर 853 देखिए भारत के पूर्व में कौन सा देश है? आंसर है बांग्लादेश। क्वेश्चन नंबर 854 देखिए भारत के पश्चिम में कौन सा देश है? आंसर है पाकिस्तान। क्वेश्चन नंबर 855 देखिए भारत के दक्षिण में कौन सा सागर है? आंसर हो जाएगा अरब सागर। क्वेश्चन नंबर देखिएगा 856, क्वेश्चन नंबर 856 अपने स्क्रीन पर देखिएगा क्या कहता है कि भारत के दक्षिण पूर्व में कौन सी खाड़ी है? आंसर है बंगाल की खाड़ी। क्वेश्चन नंबर 857 देखिए भारत के दक्षिण में कौन सा महासागर है? आंसर है हिंद महासागर। क्वेश्चन नंबर 858 देखिए पूर्वांचल की पहाड़ी भारत के कौन से देश से अलग करती है? आंसर है म्यांमार से। क्वेश्चन नंबर देखिए 859, मन्नार की खाड़ी और पाक जल्द मरु मध्य भारत को किस देश से अलग करते हैं? आंसर है श्रीलंका से। क्वेश्चन नंबर देखिएगा 860, क्वेश्चन नंबर 860 आपके स्क्रीन पर ये रहा। क्या है? ध्यान से देखिएगा। संपूर्ण भारत के अक्षांशीय विस्तार कितना है? आंसर है 8 डिग्री 4 मिनट से 57 डिग्री 6 मिनट उत्तरी अक्षांश तक। क्वेश्चन नंबर देखिए 861, भारत के मध्य में कौन सी रेखा गुजरती है? आंसर है कर्क रेखा। क्वेश्चन नंबर 862 देखिए भारत के उत्तर से दक्षिण तक विस्तार कितना है? आंसर है 3214 किलोमीटर। क्वेश्चन नंबर देखिएगा 863, भारत के पूर्व से पश्चिम तक का विस्तार कितना है? आंसर है 2933 किलोमीटर। क्वेश्चन नंबर 864 देखिए अंडमान निकोबार द्वीप समूह कहाँ स्थित है? आंसर है बंगाल की खाड़ी में, बंगाल की खाड़ी में। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 865। ध्यान से देखिए क्वेश्चन नंबर 865, लक्षद्वीप कहाँ स्थित है? आंसर है अरब सागर में। क्वेश्चन नंबर 806 देखिए भारत के दक्षिण छोर क्या कहलाता है? आंसर है इंदिरा पॉइंट। क्वेश्चन नंबर 867 देखिए इंदिरा पॉइंट को किस देश दूसरे नाम से भी जाना जाता है? आंसर है पिग मिलियन पॉइंट। क्वेश्चन नंबर 868 देखिए भारत के क्षेत्रफल विश्व के क्षेत्रफल का कितना है? आंसर है 2.42%। क्वेश्चन नंबर देखिएगा 869, क्वेश्चन नंबर 869 है विश्व की कुल जनसंख्या का कितना परसेंट भारत में निवास करता है? आंसर जगह 17%। क्वेश्चन नंबर 870 देखिए भारत का कुल क्षेत्रफल कितना? आंसर जगह इकाई दाएं सैकड़ा हजार 10,000 लाख 10 लाख 32,87,263 वर्ग किया जाएगा वर्ग सेंटीमीटर, किलो सेंटीमीटर होगा। क्वेश्चन नंबर देखिए 871, भारत की स्थल सीमा से कौन सा देश लगते हैं? आंसर है बांग्लादेश, चीन, पाकिस्तान, नेपाल, बर्मा और भूटान। क्वेश्चन में देखिए 872, भारत की जल सीमा किन देशों से मिलती है? आंसर है मालदीव, श्रीलंका, बांग्लादेश, म्यांमार और पाकिस्तान। क्वेश्चन में देखिए 873, बहुत बढ़िया क्वेश्चन ये सभी है, एग्जाम में आने लायक है। क्या है? कर्क रेखा किन राज्यों से होकर गुजरती है? आंसर है राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। क्वेश्चन नंबर 74 देखिए भारत के मुख्य भूमि की दक्षिण सीमा कितने अक्षांश है? आंसर जगह 8 डिग्री 4 मिनट। क्वेश्चन नंबर 875 देखिए भारत का मानक समय कहाँ से लिया गया है? आंसर इलाहाबाद के निकट नैनी नामक स्थान से मानक समय लिया गया है। क्वेश्चन नंबर देखिएगा 876, भारत के मानक समय और ग्रीनविच समय में कितना अंतर है? आंसर जगह 5/1/2 का अंतर है। ध्यान से देखिए क्वेश्चन नंबर 870, क्वेश्चन नंबर 870 है भूमध्य रेखा से भारत के दक्षिण छोर कितनी दूरी है? आंसर हो जाएगा 876 किलोमीटर का दूरी है। क्वेश्चन नंबर 878 देखिए भारत के स्थल सीमा की लंबाई कितनी है? आंसर है 15,200 किलोमीटर। क्वेश्चन नंबर 879 देखिए भारत की मुख्य भूमि के तट रेखा की लंबाई कितनी है? आंसर हो जाएगा 6100 किलोमीटर। क्वेश्चन नंबर आप देखिएगा ध्यान से 880, भारत के कुल तट रेखा की लंबाई कितनी है? आंसर होगा 7516 किलोमीटर। क्वेश्चन नंबर देखिएगा 881, क्वेश्चन नंबर 881 क्या है? संपूर्ण भारत के कितने परसेंट भाग पर पर्वत और पहाड़ियां का विस्तार है? आंसर 28.8% पर। क्वेश्चन नंबर 882 देखिए संपूर्ण भारत के कितने क्षेत्रफल पर मैदानी विस्तार है? आंसर जगह 44%। क्वेश्चन नंबर 883 देखिए भारत में समुद्र तट रेखा वाले राज्यों की संख्या कितनी है? आंसर जगह 9। इसको इस प्रकार से याद रख सकते हैं, समुद्र के बारे में हमें ज्ञान नहीं है, एकदम नो ज्ञान, तो 9 से हो जाएगा 9। क्वेश्चन नंबर 884 देखिए किस राज्य की समुद्र तट रेखा सबसे लंबी है? आंसर जगह गुजरात, क्या जाएगा? गुजरात।
क्वेश्चन नंबर 885 देखिए, कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? आंसर हो जाएगा 8। कितना हो जाएगा? 8। तो कैसे भी आपको याद हो सकते हैं, कर्क, कर्क देखिए लिखिएगा तो 8 जैसा आकार दिखेगा, यानी को 8 जैसा दिखेगा, तो आंसर कितना हो जाएगा? 8। क्वेश्चन नंबर देखिए 886, आप चाहें तो हर एक पर लॉजिक बना सकते हैं, हम लॉजिक इसलिए नहीं बनाते ताकि वीडियो लंबा ना हो। भूमध्य रेखा के निकट कौन सा स्थान है? आंसर है इंदिरा पॉइंट। क्वेश्चन नंबर 887 देखिए, इंदिरा पॉइंट कहाँ स्थित है? आंसर जगह अंडमान निकोबार द्वीप समूह में। क्वेश्चन नंबर 888 देखिए, किस राज्य की समुद्र तट रेखा सबसे छोटी है? आंसर जगह गोवा। क्वेश्चन नंबर 889 देखिए, भारत की स्थल सीमा किस देश के साथ सबसे ज्यादा है? आंसर जगह बांग्लादेश के साथ सबसे ज्यादा है। क्वेश्चन नंबर 890 देखिए, भारत का कौन सा भू आकृतीय भाग प्राचीन है? आंसर जगह प्रायद्वीपीय पठार, जो क्या है? प्राचीन है। क्वेश्चन नंबर देखिएगा 891, भारत के पूर्वी समुद्र तट को किस नाम से जाना जाता है? आंसर जगह कोरोमंडल तट से। क्वेश्चन नंबर 892 देखिए, कोंकण तट कहाँ से यहाँ तक स्थित है? कोंकण तट कहाँ से यहाँ तक स्थित है? आंसर गोवा से दमन तक स्थित है। क्वेश्चन नंबर 893 देखिए, लक्षद्वीप समूह के द्वीपों की उत्पत्ति किसके द्वारा हुई? आंसर जगह परवाल द्वारा हुई थी। क्वेश्चन नंबर 894 देखिए, न्यू मूड द्वीप कहाँ स्थित है? आंसर जगह अंडमान सागर में न्यू मूड द्वीप स्थित है। क्वेश्चन में देखिएगा 895, क्वेश्चन में 895 क्या है? कौन सा द्वीप समूह भारत, कौन सा द्वीप समूह भारत और श्रीलंका के बीच में स्थित है? आंसर जगह रामेश्वरम। क्वेश्चन नंबर 896 देखिए, लक्षद्वीप समूह के कुल द्वीपों की संख्या कितनी है? आंसर जगह 36। क्या जाएगा? 36। क्वेश्चन की 897, लक्षद्वीप समूह में कुल कितने द्वीपों पर मानव का वास है? आंसर जगह 10 द्वीप पर मानव का वास है। क्वेश्चन 898 देखिए, भारत के किस स्थान को सफेद पानी के नाम से जाना जाता है? आंसर जगह सियाचिन को क्या जाता है? सफेद पानी के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर 896 देखिए, आपका सेकेंड लास्ट क्वेश्चन है आज का वीडियो का। जो इस चैनल पर नया चैनल कर देगा सब्सक्राइब, साथ साथ बेल आइकन क्लिक, आपका मैथ रीजनिंग का साथ साथ जीके जीएस का इंपॉर्टेंट वीडियो देखने को मिलेगा। क्वेश्चन नंबर 899 देखिए, जम्मू कश्मीर का वह हिस्सा जो चीन के अधिकार में है क्या कहलाता है? आंसर ऑक्साई चीन। क्वेश्चन नंबर देखिए 900, यह लास्ट क्वेश्चन है, भारत में शीत मरुस्थल कौन सा है? आंसर लद्दाख। क्या हो जाएगा? लद्दाख। इस प्रकार से आपका पार्ट 119 वीडियो भी समाप्त हुआ। मिलते हैं पार्ट नंबर 20 वीडियो के साथ, और आपका टारगेट जो 1000 क्वेश्चन को कंप्लीट करते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।